नमस्कार दोस्तों, जानिए कैसे में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। अगर आपने हमारा चैनल जानिए कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, जिससे कि आप हमारे आने वाले वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों, सब्सक्रिप्शन बटन के पास एक नोटिफिकेशन बेल होगी, उस पर आप क्लिक कीजिए, जिससे कि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होगी। आज मैं आपके लिए जो महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ वो है मंगरेला है खांसी से डायबिटीज़ तक फ़ायदेमंद। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पर भोजन पकाने के मसाले में उपयोग किया जाने वाला मंगरेला स्वास्थ्य की दृष्टि से भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। यह खांसी से लेकर डायबिटीज़ तक में फ़ायदेमंद है। डॉक्टरों की माने तो इसमें पाए जाने वाले कैल्शियम, पोटेशियम, लोहा, मैग्नीशियम व जिंक कई तरह के स्वास्थ्य समस्याओं से लड़ने में कारगर है। आइए जानते हैं मंगरेला के फ़ायदे। खांसी और दमा। खांसी और दमा की शिकायत होने पर छाती और पीठ पर मंगरेला के तेल की मालिश करें। 3 चम्मच मंगरेला के तेल रोज़ पिए और पानी में तेल डालकर इसका भाप लें। डायबिटीज़ के मरीजों को 1 कप मंगरेला के बीज, 1 कप सरसों, आधा कप अनार के छिलकों को पीसकर चूर्ण बना लेना चाहिए। आधे चम्मच मंगरेला के तेल के साथ इस चूर्ण को रोज़ नाश्ते के पहले 1 महीने तक लेने से आराम मिलता है। किडनी स्टोन। पाव भर पिसी हुई मंगरेला को शहद में अच्छी तरह से मिला लें। इसमें से 2 चम्मच मिश्रण और 1 चम्मच मंगरेला के तेल को 1 कप गर्म पानी के साथ मिलाकर रोज़ नाश्ते से पहले लें। हृदय रोग और ब्लड प्रेशर। जब भी कोई गर्म पेय लें, इसमें 1 चम्मच मंगरेला का तेल मिला लें। 3 दिन में 1 बार पूरे शरीर पर तेल की मालिश करके आधा घंटा धूप का सेवन करें। लगातार 1 महीने तक ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। सफ़ेद दाग। शरीर पर सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग हो जाने पर 15 दिन तक रोज़ाना पहले सेब का सिरका शरीर पर मले, फिर मंगरेला का तेल से मालिश करें। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना न भूलें। किसी भी मदद अथवा सुझाव के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल जानिए कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में दिए गए गोलाकार लोगो पर आप क्लिक करके हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं।